आज आपको हिचकी जो लग जाती है उसका इलाज बताते हैं। हिचकी लगने की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। बंदा अचानक डर जाए, बहुत ज़्यादा रोए, बहुत ज़्यादा हँसे, एक नर्व है जो डिस्टर्ब हो जाती है, उसकी वजह से हिचकी लग जाती है। अक्सर बच्चों को भी लग जाती है, बड़ों को भी लग जाती है। तो उसको ठीक करने का बहुत ही एक आसान सा हल है, वो आपको बताते हैं। आपने सिर्फ ऐसा करना है कि अपना जो साँस है, उसको खींचना है। पूरे ज़ोर से पूरा गहरा करके साँस को खींचना है 10 सेकंड्स के लिए, फिर साँस को रोक देना है, फिर वापस नहीं छोड़ना। जब 10 सेकंड गुज़रेंगे, तो फिर उसको थोड़ा-सा और खींचना है, अंदर की जानिब। तो 5 सेकंड के लिए फिर उसे रोकना है। उसके बाद जब 5 सेकंड गुज़रेंगे, तो फिर थोड़ा-सा और खींचना है। 5 सेकंड के लिए फिर से रोकना है और फिर जब 5 सेकंड गुज़रेंगे, तो फिर फ़ोर्सफुली उस साँस को बाहर निकालना है। उससे आपकी जो हिचकी है, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके अलावा एक और तरीका है, उसमें आप नाक को और कानों को बंद करके कम से कम 20 घूँट पानी के साँस रोके बगैर साँस रोक के जब भरते हैं, तो उससे भी ये ठीक हो जाता है। तो ये रोज़मर्रा का मसला है, ये 2 टेक्निक्स हैं, इनके ज़रिए आप हिचकी को ठीक कर सकते हैं।